सो गाइस, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो फाइट की साउंड इफेक्ट होते हैं वो कहाँ से लाते हैं। क्योंकि कहीं से नए यूट्यूबर होते हैं, उन्हें पता नहीं होता और उन्हें एक्शन वीडियो बनाने में बहुत इंटरेस्ट होता है, पर वो जानते नहीं होते कि कहाँ से एक्शन मूवी बनेगी, कहाँ से साउंड आएंगे फाइट्स की। सो गाइस, मैं जो बताने वाला हूँ उससे कॉपीराइट बिल्कुल नहीं आएगा उस साउंड पे। सो वो बहुत बिल्कुल फ्री है। सो गाइस, चलो मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए गाइस आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है। गूगल में आपको सर्च करना है फ्री फाइट साउंड। ये देखिएगा जीरा ऊपर। सो गाइस, सबसे ऊपर ये जो है, इसे हम क्लिक कर देंगे, इस लिंक को। उसके बाद गाइस आपको इस तरह का कुछ दिखेगा। इसमें गाइस क्या है, देखिए ये पहला जो लिखा है ना, देखिए गाइस ध्यान से देखिए, अटैक। इस ये जो इसमें साउंड है, इसमें अटैक की जो अटैक होते हैं। देखिए गाइस, मैं आपको सुना देता हूँ। ये देखिए गाइस, मैं आपको सुनाता हूँ एक बार। ये देखिए, दूसरे में जो फिल्म फाइट, जो फिल्मों में दिखाते हैं कि फाइट्स होती है रियल की, आवाज आती थी तेज मारते हीरोज, लेकिन उसमें ऐसा कुछ नहीं होता। मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कैसी होती है। और सेकंड जो है गन शूट, जिस गन से आवाज नहीं आती गोली की, वो है ना गाइस। और सेकंड और फोर्थ जो है गन थ्री, ये भी गन साउंड होती है। गाइस फिफ्थ फिफ्थ वह जो साइलेंट गन होती है, जो आवाज इसमें कम आती है। उसके बाद देखिए गाइस, ये रहा पंच। पंच मीन्स मुक्का। ये गाइस मुक्के की आवाज। ये सारे पंच इसके ही हैं। और ये पंचिंग बैग, जो पंचिंग बैग नहीं होता बॉक्सरों में जिसमें पंच करते हैं, उसका साउंड है। ये देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद है स्लैप। स्लैप मीन्स थप्पड़। थप्पड़ की आवाज देखिए गाइस। ऐसे ही बहुत से हैं इसमें। मैं आपको डाउनलोड कैसे डाउनलोड होगा मैं आपको बता देता हूँ एक बार। देखिए, जैसे कि ये मुक्का है, पंचिज। ये देखिए, इसको डाउनलोड करने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे जो डाउनलोड MP3 लिखा है ना, उस पर हमें क्लिक क्लिक कर देना है। ठीक है इस क्लिक होने के बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट दिख रहा है ना, उसे क्लिक कर देना है। डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, उसे क्लिक कर देना है। फिर डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आपके पास मैसेज आएगा कि ये डाउनलोड हो गया है क्रोम से। ये देखिएगा इस उसके बाद आपको क्या करना है, बैक आ जाना है, वहाँ से हट जाना है। उसके बाद फिर आपको काइन मास्टर पे जाना है, जो आपको वीडियो में जो चाहिए उसको करना है। ठीक है, एडिट करने के लिए। सो गाइस, मैंने ये वाली वीडियो चुनी थी। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, चुन इसे हटा के। मीडिया पे जाएंगे हम। उसके बाद हम वो ढूंढेंगे जो हमने वीडियो बनाई है। वो वीडियो ये रही। अब जैसे रुकिएगा इस, मैं आपको बताता हूँ। देखिए गाइस, जैसे ये हम जा रहे हैं, ये थप्पड़ मारने वाला हूँ। देखिए गाइस, हम उसे सेट कर लेंगे इस लाइन से, जहाँ उसे थप्पड़ लगने वाला होगा। ये देखिए गाइस, सेट कर दिया। उसके बाद जो है आपके पास यहाँ होगा ऑडियो, म्यूजिक टाइप में बनाया, उसे हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपने जो साउंड देखा होगा, सिलेक्ट करा होगा, और यहाँ पे बहुत सारी सिलेक्ट कर रखी है। इसमें से कहीं स्लैप का भी होगा। ये रहा। इसे हम प्लस करके ऐड उसमें कर लेंगे। देखिए, अब मैं आपको सुनाता हूँ, देखिए। ये देखिए गाइस, है ना अमेजिंग। आपको मैं एक बार फिर से दिखा देता हूँ, ध्यान से देखिएगा, एकदम परफेक्ट है वो। ये भी थप्पड़ मारूंगा।
है ना गाइस। अच्छा, ऐसे ही आप बहुत सारे कर सकते हैं, कोई सा भी साउंड इफेक्ट हो आप डाउनलोड करके फ्री में, और वो वीडियो यूट्यूब पे डाल सकते हैं। इससे कॉपीराइट भी नहीं आएगा आपकी वीडियो पे, बिल्कुल फ्री है, इसमें नो कॉपीराइट, बिल्कुल भी कॉपीराइट नहीं की वीडियो। अगर गाइस आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा।